Hi everyone, my name is Dhruv and you're watching me on Rolling Frames Entertainment. Keep watching. So today I'm here with you to talk about startup scenario in tier 2, tier 3 cities and how startups in these cities can take advantage of the global or Indian startup ecosystems, which is really important. So to start with, I would first like to talk about people in tier 2, tier 3 cities, the founders in tier 2, tier 3 cities should be very well read and informed about what's happening around India and globally in terms of everything, in terms of investments, in terms of growth, in terms of sectors, in terms of government, how the government is playing in terms of policies and regulations and all. For example, if you're running a business in, for say, Chandigarh, and you're running a B2B company, enterprise company, you should know which corporates in India are looking out for these companies and how they can help you in various ways. It can be strategic investments, it can be go-to-market, it can be technology help, it can be giving you their expertise in terms of working with your product. So these things should be kept in mind before you talk to any corporate, go to any events outside, go to any global conferences, which is really important. At the end of the day, my agenda is to tell you is be well informed before you go to any conferences and meetings outside your tier 2, tier 3 cities. But now the best part is the focus of Indian startup ecosystem is moving towards tier 2 and tier 3 cities. Why? Because the tech, the talent is cheap here, the infrastructure is cheap here, and access to the tier 1 cities like Bombay, Delhi and Bangalore, and for say San Francisco and New York and London, the big ecosystems also, it's very easy. People are very easily approachable and they're ready to mentor you at any point of time. Being part of the investment firm, running a organization like Kairos in India, we look out for tier 2, tier 3 cities, startups in tier 2, tier 3 cities, because in terms of quality, in terms of talent, people are working really hard in these cities to grow the ecosystem, respective ecosystems there. Lot of investors in India, lot of corporates in India are coming to places like Chandigarh or Jaipur to meet startups. Because agar aap last 2 saal ka statistics dekho, yahan pe zyada talent mil raha hai in terms of investments, in terms of team. When I say team, because when people invest in a startup, it's all about a team. It's not about a product. Product is important, but we invest in team. जो कि हमें लगता है कि जयपुर, चंडीगढ़, इंदौर जैसी सिटी से बहुत ज़्यादा आ रहा है. कंपनीज लाइक विटी फीड बेस्ड आउट ऑफ इंदौर, दे आर लाइक वन ऑफ द टॉप टू कॉन्टेंट बिल्डर्स इन द वर्ल्ड आफ्टर बस फीड. सो ऐसा नहीं है कि अगर आप टीयर टू टीयर थ्री में अपने स्टार्टअप शुरू किया है तो आपके पास अप्रोचेबिलिटी कम है, आपके पास एक्सेस कम है, आपके पास रिसोर्सेज नहीं है. ये आप 3 साल पहले बोल सकते थे, 4 साल पहले बोल सकते थे, लेकिन अब आज की डेट में इट्स बेटर टू बी इन अ टीयर 2, टीयर 3 सिटीज लाइक इंदौर, चंडीगढ़ एक्सेट्रा, बिकॉज वहाँ पे आप एक फाउंडर और एक फाउंडर की कंपनी का बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि आपको सस्ते में इंफ्रास्ट्रक्चर है, आपका जो टीम है इट्स नॉट एक्सपेंसिव. अगर आपको एक्सेस चाहिए इन्वेस्टर्स का, कॉरपोरेट्स का, आपको सोशल मीडिया चैनल्स और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू, एंड ऑफ कोर्स इट्स इजी टू गो टू बॉम्बे, बैंगलोर, दिल्ली और आउटसाइड. सो मुझे लगता है कि इट्स अ गुड बेनिफिट टू बी इन टीयर 2, टीयर 3 सिटी इन टर्म्स ऑफ ऑपरेशंस वाइज, बिकॉज यू आर नॉट स्पेंडिंग मच ऑन ओपेक्स, रादर देन यू आर फोकसिंग ऑन वॉट टू बिल्ड एंड हाउ टू ग्रो योर बिजनेस. सो आई मीट लॉट ऑफ स्टार्टअप्स इन जयपुर एंड अहमदाबाद. उनका पहले, अभी तो नहीं, पहले आज से 1 साल 1.5 साल पहले तक ये होता था कि हमारे पास एक्सेस नहीं है, हमारे पास एक्सपोजर नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, हम कैसे काम करेंगे. आज की डेट में आप नीति आयोग उठा लो, आप DIPP उठा लो, आप गूगल या अमेजोन जैसी कंपनीज उठा लो, आप इतने इन्वेस्टर्स उठा लो, इतने कोवर्किंग स्पेसेस जो ग्लोबली हैं, वो लोग टीयर 2, टीयर 3 सिटीज़ में आके उन्होंने अपने बेसिस खोल चुके हैं. एंड दिस इज़ अ न्यू, इट्स अ न्यू वे ऑफ वर्किंग नाउ. इट्स नॉट अबाउट सिटिंग इन अ केबिन, लुकिंग इट इन टू योर कंप्यूटर, नॉट टॉकिंग टू एनीवन. इट्स अबाउट दिस सॉर्ट ऑफ अ कल्चर विच यू सी एट माई बैक, वेयर 5 to 10 कंपनीज आर वर्किंग टुगेदर इन अ कोलैबोरेटिव मैनर. इन्हीं कल्चर से उठ के इतनी कंपनीज आज की डेट में बड़ी हो चुकी हैं. रिसेंटली तो नहीं बोलूँगा, आज से 1.5 साल पहले एक इंडिया के बहुत बड़े स्टार्टअप ने एक चंडीगढ़ की कंपनी का एक्वायर किया था. तो ये ऐसे नहीं मिलता है. रही बात अगर एक्सपोजर की, तो वो एक्विजिशन ऐसे नहीं होते हैं, बिकॉज एवरी बिग ऑर्गेनाइजेशन, एवरी बिग इन्वेस्टर, एवरी बिग कॉरपोरेट कीप्स एन आई ऑन
what's happening in every part of the world. And right now we are talking about India, so they know what's happening in Chandigarh also. कितने स्टार्टअप्स आ रहे हैं, कितने टेक हैं, क्या टेक उनका बैकग्राउंड है, क्या टैलेंट है एंड ऑल दैट. सो और दैट इज़ वन. एंड इतना एंजल नेटवर्क, फॉर एग्जांपल चंडीगढ़ में चंडीगढ़ एंजल नेटवर्क इज़ डूइंग अ फैंटास्टिक जॉब. जिस हिसाब का उनका पोर्टफोलियो है, ऑब्वियसली कुछ आपको यहाँ पे स्टार्टअप ऐसे मिलेंगे जो सिटीज़ लाइक बैंगलोर, चाइना या SF में हम देख चुके हैं वैसे मॉडल्स. बट जो स्टार्टअप्स यहाँ चंडीगढ़ में हैं ऑलरेडी, उनकी बिजनेस मार्केट, उनके मार्केट के हिसाब से उनका बिजनेस वहीं से बन रहा है. सो दैट इज़ नॉट बैड इनफ. व्हेन आई से दिस, अगर आप बोल रहे हो कि मैं ARVR कंपनी चला रहा हूँ और मेरी मार्केट सिर्फ फार्मर्स हैं पंजाब के, सो विच इज़ इन इट्सेल्फ इज़ अ मिलियन डॉलर बिजनेस. आपको ये नहीं टेंशन लेनी है कि नहीं ARVR तो प्रोडक्ट्स ऑलरेडी चाइना में भी हैं, बैंगलोर में भी हैं, बॉम्बे में भी हैं. लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपका बिजनेस कहाँ से आ रहा है और आपका प्रोडक्ट का यूज़ क्या है, अगर आपको उसकी उस मार्केट की नॉलेज है. सो दिस इज़ अभी तभी तो कहते हैं कि नेक्स्ट स्टार्टअप इज़ यू विल फाइंड फ्रॉम Tier 2, Tier 3 सिटीज़. आप कोलकाता जाओ, गुवाहाटी जाओ, यू विल फाइंड सम अमेजिंग क्वालिटी स्टार्टअप्स. और वही है कि इन्वेस्टर्स भी वहीं पर इन्वेस्ट करते हैं बिकॉज उनका खर्चा कंपनी ऑपरेशंस में कम नहीं होता है इतना. उनका खर्चा होता है कि बिजनेस कैसे बढ़ाया जाए, स्केल कैसे किया जाए, ग्लोबल क्लाइंट्स को कैसे अट्रैक्ट करें. दिस इज़ समथिंग रियली ग्रेट अबाउट Tier 2, Tier 3 सिटीज़. इट्स जस्ट लाइक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज कि पहले हमें लगता था कि हमारे पास एक्सपोजर नहीं है. आज की डेट में बेस्ट पार्ट ये है कि अगर आप Tier 2 में रहोगे, यू आर नॉट बिहाइंड एनीवन इन द वर्ल्ड. अलग ये भी चीज़ है, Tier 2, Tier 3 सिटीज़ में सब कुछ है. यू हैव अ ईजी लाइफ in terms of living, quality of life, you're with your families. And when I say families, when I say Tier 2, Tier 3, when I expect कि अगर आपने बैंगलोर, लंदन, अमेरिका में काम किया है, तो आप अगर Tier 2 में काम कर रहे हो तो आप अपनी फैमिली के पास वापस जाना चाहते हो और वहाँ से बैठ के अपना बिजनेस ग्रो करना चाहते हो. एक वो क्वालिटी भी, वो दैट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ एनी बिजनेस एंड दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर लाइफ. तो वो चीज़ नहीं मिस कर रहे लोग. तभी आजकल लोग, मैंने इतने हमारे भी सर्कल में इतने फ्रेंड्स हैं जो उन्होंने दुनिया भर में काम किया है लेकिन अब वो अपना स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं किसी जयपुर में जाके या चंडीगढ़ में जाके, इंदौर में जाके, क्योंकि उनको अपने फैमिली के क्लोज रहना है, एनवायरनमेंट अच्छा है, ज़्यादा दे डोंट हैव टू डील विद डेली ट्रैफिक विच यू फाइंड इन सिटीज़ दिल्ली, बॉम्बे एंड बैंगलोर. सो दैट्स माई टेक ऑन कि इट्स गुड टू बी इन Tier 2 एंड व्हेन इट कम्स टू एक्सपोजर, यू विल गेट एक्सपोजर. आज की डेट में अगर आपको यहाँ से चंडीगढ़ से दिल्ली जाना है या चंडीगढ़ से बॉम्बे या बैंगलोर जाना है, इट्स एवरीवन कैन अफोर्ड टू गो देयर, टू बी वेरी ऑनेस्ट. इफ नॉट देन यू हैव इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इज वर्किंग. आई मीन यू कैन यूज, यू शुड नो हाउ टू यूज योर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वेरी एफिशिएंटली टू गेट बिजनेस आउट ऑफ इट. बिकॉज हाफ ऑफ द वर्ल्ड इज, मोर देन हाफ ऑफ द वर्ल्ड इज डिपेंडेंट ऑन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. एवरी थिंग इज वर्किंग ऑन डिजिटल. एवरी business you're getting out of the electronic media. So this is really, really important. And my say is, be what you're doing rather than focusing on which city and which not city. Focus on your product, focus on your team, focus on scaling of the business. So this is Dhruv Sehra and I hope you like my insights. And you're watching me on Rolling Frames Entertainment. Do like, subscribe and share. And yeah, keep the world growing.